अभी मार्केट में एक ऐसा खतरनाक कफ सिरप फैला हुआ है जिसने लगभग मध्य प्रदेश में 15 बच्चों की जान ले ली है और राजस्थान में भी 4 बच्चे इस कफ सिरप के वजह से मर चुके हैं। इस कफ सिरप का नाम कोल्ड्रिप है और जुलाई से लेकर अभी तक इसके 1.33 लाख बोतलें बिक चुकी है। आपको मैं बता दूं, ये लगभग 40 बार लैब टेस्ट में फेल हो चुका था, स्टिल ये बोतलें बिकी, जिसकी वजह से इतने बच्चे की मौतें हुई। आपको क्या लगता है इसका कारण क्या हो सकता है? ये जो सिरप है उसे श्रीसम फार्मा ने बनाया था और ये अभी तक मध्य प्रदेश और अदर स्टेट्स में बैन हो चुका है। और भाई अगर ये सिरप आपके घर में हो तो इसे जल्दी से फेंक दो।